मुंबई और मुंबई के लोग पागल। मुझे आज किसी ने कहा कि चाहे कुछ भी हो जाए मुंबई के लोग काम पे आएंगे ही, और चाहे कुछ भी हो जाए जब तक काम से छुट्टी मिले नहीं तब तक घर जाएंगे नहीं, फिर चाहे जो भी हो जाए। इसीलिए तो पागल। सॉल्यूशन कुछ पता नहीं, सॉल्यूशन जो मिला तो सारा क्वेश्चन क्या था पता नहीं। United we stand and divided we fall, and we all are united on the divider. हर साल एक ऐसी बारिश होती है। Now it's getting a bit serious. बाइक तीनों एक साथ ही चल रहे हैं। बहुत ज्यादा पानी हो गया अभी। कहाँ पे? It's difficult to even push your legs through the water now. आगे तक पानी है क्या? इतना ही? कम भी हो रहा है? This divider is like Ram Setu. It is helping me cross Parel to Bandra. The white divider feels like a luxury. They were trying to open the manhole for the water to escape, but I hope nobody falls into it. Finally I saw a local bus. देखो वहाँ पानी।